लेके आया हूँ आपके सामने लारेंजोस्कोप को किस तरीके से रिपेयर किया जाता है, किस तरीके से उसका बल्ब चेंज किया जाता है, किस तरीके से एक ऑप्टिकल फाइबर लारेंजोस्कोप को ऑपरेट किया जाता है और उसका बल्ब किस तरीके से चेंज किया जाता है। देखो मेरे सामने इस समय पे लारेंजोस्कोप्स हैं और इस समय पे इस लारेंजोस्कोप में क्या हो रहा है, इसका 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर एंड 4 नंबर ये सभी ब्लेड्स हैं। इनमें से सिर्फ 1 और 2 नंबर चल रहे हैं, 3 और 4 वर्किंग में नहीं है। देखो जैसे मैं अभी ये ब्लेड आपके सामने ले रहा हूँ और इसे अभी हम लगा रहे हैं इस वाले के अंदर एंड ये मैंने इसके अंदर फिक्स किया एंड ये देखिए कितनी ज़बरदस्त लाइट ये फेंक रहा है। और इस समय पे हमारे सामने ये लारेंजोस्कोप पड़ा हुआ है और ये लारेंजोस्कोप को अभी हमने ये किया हुआ है, ये हमारे पास हमने इसको उतारा और अब हम क्या करते हैं, इसी वाले जो बल्ब है, देखो यहाँ से ये बल्ब चेंज होता है, इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे, ये यहाँ से बाहर आ जाएगा, ठीक है। एंड आफ्टर दैट इसी बल्ब को हम लगाने जा रहे हैं इस बड़े वाला जो ब्लेड है इसके अंदर। और ये हमने आपके सामने देखिए बड़े बड़े ब्लेड के अंदर हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा रहे हैं एंड ये इसके अंदर बहुत अच्छे से टाइट कर देना है। और टाइट करने के बाद देखो ये फिक्स हो चुका है। अभी हमारे पास ये हमारा बेस है, इसके ऊपर हम इसको इस तरीके से डाउनवर्ड डायरेक्शन में ये जो किल्ली होती है, ये वाली जो किल्ली होती है, इस किल्ली के अंदर इस पार्ट को हम फंसा देते हैं। ये इधर की तरफ फंसाया और ये हमने किया। देखो ये वही बल्ब है जो अभी उसमें चल रहा था और इसके अंदर चलना बंद हो गया। अब इसके लिए क्या किया जाए, इस बल्ब, अब देखो बल्ब सही है, कैसे बल्ब चेंज करना है ये भी मैंने सिखा दिया। अब इस बल्ब का फॉल्ट नहीं है लेकिन ये इसके अंदर क्या हुआ है, लेकिन चल नहीं पा रहा है। अब देखो ऐसे केस में हम क्या करते हैं, ऐसे केस में हमें क्या करना है, 2-3 फॉल्ट होते हैं। देखो एक तो होता है कि चारों ब्लेड नहीं चल रहे, इसका मतलब आपके सेल वीक हो गए। सेल वीक हो गया तो इसको ऐसे तरीके, या तो ये कई बार नीचे से खुलता है, कई बार है ये कई लारेंजोस्कोप ऊपर से खुलता है, ये वाला ऊपर से खुलता है। इस लारेंजोस्कोप के अंदर आप देख सकते हैं इसके अंदर ये बल्ब है, 2 बड़े बड़े हैं, ये दोनों बल्ब इसके अंदर हम लगा देते हैं। तो ये बल्ब जब वीक हो जाएंगे आपके लारेंजोस्कोप, आपको क्या करना है, ये बल्ब चेंज कर देने हैं। और देखो इसके अंदर होता क्या है, बेसिकली इसके अंदर पिन सिस्टम होता है। ये जो आप दिखाई दे रही है आपको यहाँ पे ये पिन है, ये देखिए पिन ऊपर ये प्रेस हो जाती है। ये देखो ऊपर से ये पिन को हम प्रेस कर सकते हैं। जैसे हम इस ऊपर से पिन को प्रेस करते हैं, नीचे से आपको मैं नजदीक लेके जाके दिखाता हूँ। ये देखिए जैसे हम ऊपर से इस पिन को प्रेस करते हैं, ये पिन नीचे से, ये देखो नीचे से ये बाहर निकल आती है, ये पिन नीचे से बाहर निकल आ रही है बहुत इजीली। यू कैन सी दिस थिंग, ये देखो। बस यही इस पिन का सारा जो गेम है यहीं पे आके शुरू होता है। जैसे ही ये पिन क्या होती है, ये पिन इसके अंदर से बाहर आती है, ये सेल के ऊपर आके टच करती है तो इसकी कनेक्टिविटी बन जाती है, जिसकी वजह से यहाँ पे ऊपर वाले टर्मिनल पे करंट आ जाता है। और फिर ये जो ब्लेड होता है, इस ब्लेड का जो नीचे वाला टिप है, इस टिप के साथ वो जो पिन है जुड़ जाती है और यहाँ से होते हुए ये देखिए ये साइड में जो एक वायर इसके अंदर बिछी हुई है, वो वायर यहाँ से आके बल्ब इसके साथ जुड़ा हुआ है, यहाँ पे आके इस बल्ब को करंट मिल जाता है और बल्ब चलने लग जाता है। लेकिन इस केस में बल्ब सही है, करंट भी यहाँ तक आ रहा है या नहीं आ रहा है यही देखना अभी बाकी है। तो ये हम किसकी हेल्प से पता करेंगे कि यहाँ तक करंट आ पा रहा है या नहीं, क्योंकि बल्ब सही है, इसका मतलब तो फॉल्ट ही हुआ, इसके अंदर हमारा करंट नहीं आ पा रहा है, ठीक है। तो देखो अभी हमने इसको बंद कर दिया है। बंद करने के बाद हमें देखो क्या करना है, बेसिकली ये हमने इसके ऊपर ये लगाया और लगाने के बाद अभी भी ये बल्ब नहीं चल पा रहा है। देखो इसका मतलब ये हो रहा है, ये जो नीचे वाली जो इसकी पिन है, ये वाला जो पॉइंट है और ये नीचे वाली पिन है, इस पिन और उस पिन के बीच में क्या ये कनेक्टिविटी प्रॉपर हो पा रही है या नहीं हो पा रही है। जितना कि मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ, जैसे मैं इसको प्रेस कर रहा हूँ, प्रेस करने के बाद ये जो बटन है ये पूरे अच्छे से प्रेस नहीं हो पा रहा है। क्यों नहीं प्रेस हो पा रहा है, क्योंकि लारेंजोस्कोप जो पुराने होने लग जाते हैं तो इसकी जो टिप होती है अंदर की तरफ घुस जाती है। देखो ये टिप कितनी अंदर की तरफ घुसी हुई है, जबकि ये जो ब्लेड वर्किंग में है देखो इनकी टिप कितनी बाहर है। बस यही फंडा था मेरे दोस्तों जो हमको रिजोल्व करना है। अब देखो इस केस में क्या होता है, यहाँ तो हम इस टिप को बाहर निकालें, या तो इस टिप को बाहर निकालें जो कि बहुत मुश्किल काम है,
या फिर दूसरा तरीका, या तो किसी ना किसी तरीके से इसको बाहर निकाल दिया जाए, यहाँ से कटिंग वगैरह करके, या फिर इसके ऊपर एक छोटा सा हम क्या करेंगे, सोल्डरिंग करके इसके ऊपर मेटल को थोड़ी सी सोल्डरिंग करके इसके ऊपर चिपका देंगे। ठीक है, इसको थोड़ा सा घिसना पड़ेगा पहले, तभी इसके ऊपर सोल्डरिंग चिपक पाएगी। तो इसके ऊपर सोल्डरिंग करते तो ये मोटा हो जाएगा, जिसकी वजह से हम इसको जो है, या फिर तीसरा तरीका ये है, इसके ऊपर हम क्या करेंगे, इसके किनारों पे जबरदस्त क्या लगाएंगे, पैराडाइट वाली गोंद लगाएंगे, ग्लू लगाएंगे पैराडाइट वाली, या हल्की सी फेविक्विक तो चिपकने वाली नहीं है, पैराडाइट लेंगे, किनारों पे लगाना, सेंटर पे नहीं, किनारों पे एक छोटे से मेटल का गोल सा पीस लेंगे, जिसके इस पिन के ऊपर से इसकी कनेक्टिविटी और उसके आपस में जुड़ जाए, और ये फेविक्विक चारों किनारों पे लगाने, यहाँ पे देखो इस किनारों पे लगाने की बात करो, यहाँ लगाओ, और इसके बीच में वो मेटल इसके साथ जुड़ जाए और इसकी थोड़ी सी हाइट बढ़ जाए, फिर ये हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। पहला तरीका तो ये था इसको लेंसस्कोप को चलाने का, जब आपका सब कुछ सही हो, बल्ब भी सही हो, फिर भी चलना रहे हो। दूसरा तरीका क्या होता है कि आपकी यहाँ से जो लेंसस्कोप होता है, इस लेंसस्कोप के अंदर क्या होता है, ये देखो, ये इसके अंदर का हिस्सा है जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ अभी। इसके अंदर एक देखो, आपको क्लियरली नजर आ रही है, ये देखो, ये इसके छेद के अंदर एक मेटल आपको शाइनिंग करता हुआ दिखाई दे रहा है, बिल्कुल ये वाला, बिल्कुल ये वाला। हाँ, तो ये लेंसस्कोप का जो मेटल है, ये कहाँ से होता हुआ यहाँ तक आ रहा है, ये वाला जो ये पूरी जो वायर बिछी हुई है, यहाँ से होते हुए, यहाँ से होते हुए, यहाँ से आपने क्या करना है, मल्टीमीटर लेना है, एक टर्मिनल यहाँ रखना है और एक उसके अंदर लगाना है, कि बॉडी को टच नहीं करना, उसके ऊपर लगाना है, और इधर से भी सिर्फ इस जो गोल वाली बिंदु है, सिर्फ इसके ऊपर टच करना है, बॉडी को टच नहीं करना, नहीं तो कनेक्टिविटी गलत दिखाएगा। सिर्फ इसके ऊपर टच करना है और उसके अंदर वाले पार्ट पे टच, अगर उनकी कनेक्टिविटी सही आ रही है, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक की कनेक्टिविटी बिल्कुल सही है। आया बात समझ में? आया समझ में? देखो, एक फॉल्ट ये भी होता है कि ये जो बिंदु होती है, बार बार बल्ब चेंज करने से, नवे लगाने से ये बिंदु थोड़ी सी नीचे धंस जाती है। तो इस केस में भी क्या करना है, हल्की सी गोंद घेरनी है इसके अंदर, और एक मेटल का पीस उसके साथ जोड़ के, पहले उसके साथ एक मेटल छोटा सा पीस उस पर जोड़ना है, और उसको गोंद गिरा देनी है पैराडाइट वाली, और इसको 6 घंटे के लिए छोड़ देना है, पक्की हो जाएगी, ये थोड़ा सा ऊपर ऊपर जाएगा। दूसरा तरीका होता है इसको थोड़ा सा ऊपर खींचे, वो रिस्की होता है, इससे कनेक्टिविटी अंदर से टूट सकती है, फिर ये जिसको खराब हो जाएगा। एक और तरीका होता है इसको ठीक करने का, इस तरीके के अंदर क्या होता है, हमने क्या करना है, इसका जो सेल वाला पार्ट है इसको ओपन कर, जो सेल वाला पार्ट है इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद जो इसका इंटरनल ये वाला जो लेयर है, जिसको हम प्रेस करने पे ये जो टिप बाहर निकल के आती है इसमें से, ये जो टिप बाहर निकल के आ रही है इसमें से, इस वाले को क्या करते हैं, हमें हमें क्या करना है, ये जो प्लास्टिक का है, कईयों में क्या होता है, नट वाला सिस्टम होता है, नट वाला बहुत आसान होता है, उस नट को कस दो, और उसको थोड़ा सा जो कसा होता है उसको थोड़ा सा ढीला कर दो, ढीला करोगे तो वो क्या होता है, ये टिप थोड़ी सी बाहर निकल आती है, तो उससे क्या होता है, हमारा जो काम हम करवाना चाहते हैं वो हो जाएगा। इससे क्या होगा कि इससे बाहर निकालने से, ये अभी ज्यादा प्रेस करने पे बाहर निकल रही है टिप, उसमें क्या होगा, हल्की सी प्रेस होगी तो ये बाहर निकल आएगी इस छेद से। तो इस केस में क्या करना है, ये प्लास्टिक वाले से इसको हल्का सा अपना चाकू लेना है, चाकू से हल्का सा ऊपर से एक लेयर काट देनी है, ताकि ये जो छेद है ये छोटा हो जाए, या थोड़ा सा प्रेस हो तब भी उसकी कनेक्टिविटी बन जाए। ठीक है, अगर आपका चाकू से काटने में दिक्कत हो रही है तो आप इसको हल्का सा सोल्डरिंग आयरन से भी घिस सकते हैं। तो ये ही एक तरीका है, आपके लेंसस्कोप बिल्कुल बढ़िया चलने लग जाएगा। देखो, मैंने आपको सब पॉइंट बता दिए हैं। देखो, ये हमारे पास एक ऑप्टिकल फाइबर है, बल्ब बदलना मैंने बता दिया किस तरीके से बल्ब चेंज किया जाता है। देखो, ये ऑप्टिकल फाइबर वाला है। ऑप्टिकल फाइबर वाले के अंदर क्या होता है, ये देखो, ये हमारी एक ऑप्टिकल फाइबर की पूरी पूरा एक ऑप्टिकल फाइबर बिछा हुआ है, और ये देखो इसके ऊपर की जो टिप होती है, इस पे ग्लास दिखाई दे रहा है, ये ऑप्टिकल फाइबर है बेसिकली। ये यहाँ से होते हुए, यहाँ से होते हुए, यहाँ से पारदर्शी है। अगर हम इसके अंदर लाइट मारेंगे तो यहाँ से लाइट बाहर आ जाती है। यही ऑप्टिकल फाइबर की प्रॉपर्टी होती है। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के ऊपर बेस होता है। देखो, ये हमारे पास एक ऑप्टिकल फाइबर का स्कोप है। स्कोप के अंदर देखो, ये भी प्रेस सिस्टम होता है। देखो, ये प्रेस हो रहा है, बट इसकी खासियत ये होती है कि इसका जो बल्ब होता है, यहाँ पे जो एलईडी बल्ब होता है, यहाँ पे इनबिल्ट होता है। जैसे हम इसको प्रेस करते हैं, इसके अंदर एक सिस्टम लगाओ, सेल के साथ जुड़ जाता है, कनेक्टिविटी बन जाती है, और करंट ऊपर आने लग जाता है, और बल्ब को करंट मिलता है। देखो, अब इसको प्रेस करने पे हमारा बल्ब चल जाना चाहिए था, बट बल्ब चल नहीं रहा है। यहाँ तो उसकी कनेक्टिविटी लॉस हो चुकी है, या फिर ये एलईडी बल्ब खराब हो चुका है। मुझे यहाँ पे जितना दिखाई दे रहा है, ये एलईडी बल्ब मुझे यहाँ पे बिल्कुल ही खराब दिखाई दे रहा है। इसकी वजह क्या है, क्या रीजन? देखो, आपको यहाँ पे एक ब्लैक डॉट दिखाई दे रही है, ब्लैक ब्लैक पोर्शन दिखाई दे रहा है, बिल्कुल दिखाई दे रहा है सर आपको। ये जो एलईडी के अंदर ब्लैक डॉट आई हुई है और हल्का सा ब्लैक मार्क आया हुआ है। अगर किसी एलईडी के अंदर ये ब्लैक डॉट और ब्लैक मार्क आ जाता है तो एलईडी खराब हो जाती है मेरे दोस्त। एलईडी इस समय खराब हो चुकी है। दूसरा आसान सा तरीका तो यही है यार, इसको प्रेस करने के बाद ये एलईडी चल ही नहीं रही है सेल के ऊपर। और तीसरा तरीका क्या होता है, आपस में इनकी जो कनेक्टिविटी है वो कनेक्टिविटी प्रॉपर बन रही है या नहीं बन रही है। जैसे उसकी बताइए, दूसरे वाले कैसे इस तरीके की इसकी आप बना के आप इसकी
लैरेंजोस्कोप को रिपेयर कर सकते हो। देखो जबरदस्त तरीके बता दिए। अब आप को ये मत बोलना कि मुझे लैरेंजोस्कोप नहीं करना आता। ठीक, अब आप इंजीनियर बन चुके हो, लैरेंजोस्कोप रिपेयर कर चुके हो। हमारे पास टेक्निकल बहुत सारी चीजें हैं जो हॉस्पिटल लाइन की हैं जो भी। अब प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपको जबरदस्त और नई वीडियो ला सकूँ। लैरेंजोस्कोप हमारे पास देखो सारे पार्ट्स भी अवेलेबल है। इसका बल्ब खराब हो, ये वाला जो बल्ब है हमारे पास अवेलेबल है। ये 10 रुपए का बल्ब है हमारे पास, 15 वाला भी है, 20 वाला भी है, 30 रुपए वाला भी है। सभी बल्ब हमारे पास अवेलेबल है। ये पूरा का पूरा सेट अवेलेबल है। ये जो प्लेट आपको नहीं चाहिए वो भी अवेलेबल है। ये जो एलईडी वाला प्रेस वाला बटन है, बटन बल्ब बोलते हैं इसको, एलईडी वाला, ये भी हमारे पास अवेलेबल है। सारे लैरेंजोस्कोप अवेलेबल है। ठीक है, कॉन्टैक्ट कीजिए, व्हाट्सएप पे कमेंट कीजिए, नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। सब्सक्राइब करना मत भूलना। पूरी वीडियो हमेशा देखते रहो, जबरदस्त वीडियो आने वाली है। जो चीज़ नवी वीडियो चाहिए, जिस चीज़ के ऊपर हॉस्पिटल इक्विपमेंट, किसी भी नर्सिंग के अंदर कुछ भी चीज़ सीखनी है, कमेंट करो, नई वीडियो अभी अभी डाल दूंगा। थैंक यू। और जैसे कि मैंने बताया था, अभी देखो मैंने जो केस की है, मैंने जो इधर से कटिंग कर दी है, और कटिंग करने के बाद इसके साथ थोड़ा सा रगड़ के इसकी फिनिशिंग दे दी है, ये प्लेन सा लगे। एंड देखो इस समय पे फुल रगड़ दिया और इसका बेस बिल्कुल खत्म हो गया है। हल्का सा भी प्रेस अभी मैं कर रहा हूँ, साथ के साथ बाहर आ जा रहा है। अब देखो इसको टेस्टिंग करके देखते हैं अपने एलिमेंट का। जो अभी अभी बल्ब जो नहीं चल पा रहा था, अभी उसके अंदर देखो अभी मैं इसको आपके सामने लगा रहा हूँ। एंड ये हमने कस दिए इसके अंदर जबरदस्त तरीके से। अभी आपको दिखाने वाले हैं। एंड ये देखिए आपके सामने, ये मैं लैरेंजोस्कोप को लगा रहा हूँ इसके अंदर। ये इसको अच्छे से टाइट कर देंगे। एंड ये हमने यहाँ पे फिक्स किया। जो पहले टिप होते हैं पहले वो होते जाते हैं। ये देखिए क्या बात है, ये आप सीख चुके हैं। ये देखिए वही लैरेंजोस्कोप है। 22 ईयर मैंने कोई चेंज नहीं किया क्योंकि आपको सिखाने के मकसद से मैं आया हूँ। ये 4 नंबर वाला ये जो मैक था, तो देखो आप यू कैन सी दैट मैक 4। एंड अब ये वर्किंग में आ गया क्योंकि अब इसकी कनेक्टिविटी जबरदस्त हो गई है। सिमिलरली 3 नंबर 4 नंबर अब सभी ब्लेड चलेंगे। देखो ये एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल हो गया।